कहते हैं कि तुलसी यो तन खेत है, मन कर्म वचन किसान, और पाप पुण्य दो बीज है, बोवे सो लवे निदान। जी अपने कर्मों के द्वारा सभी मनुष्य पाप पुण्य कमाता है, जी और पाप पुण्य करने के बाद शुभ कर्म करेगा तो स्वर्गाजासी, अशुभ कर्म 84 नरकों में भोगता है। जी इसीलिए कहा है और सब कर्म है और भक्ति कर्म नहीं है कर्म। जी। तो दोस्तों जय श्री राम, राधे राधे। संतों की भूमि में स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, कोट नमन करता हूँ। तो दोस्तों रोजीना के पास फिर से हुए हैं बाल बैरागी संत के महाराज जी की कुटिया। तो दोस्तों देखते हैं महाराज जी है कुटिया में कि नहीं है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और दोस्तों हम बता दें कि ये महाराज जी की कुटिया जो है घनघोर जंगल के बीच है। ये देखिए, तो दोस्तों देखिए जो है महाराज जी की कुटिया जा रहे हैं, जो देखिए जंगल में महाराज जी की कुटिया है। ये देखिए, और दोस्तों देख तक जरूर बने। तो देखिए जो है ये रहा दोस्तों महाराज जी की कुटिया का रास्ता। तो दोस्तों ये देखिए जो कि बहुत पतली सी रास्ता है और बगल बगल से जो है झाड़ियाँ लगी हुई हैं। और ये देखिए दोस्तों बहुत सुंदर सा नज़ारा है। ये देखिए, और दोस्तों जो है प्राकृतिक झरना है जो लगातार निरंतर ये चलता रहता है। दोस्तों हम बता दें कि कभी ये सूखता नहीं है ये यहाँ का जल। तो दोस्तों देखिए जो है ये बहुत बेहद सा जंगल है और अनेक प्रकार के जानवर आते रहते हैं उसमें। तो दोस्तों जो है देखिए जो है कितने घने जंगल में संत भगवान जो है एकांत भजन पूजा साधना करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए जो है यहीं पे कटोरी है और दोस्तों यहाँ पे भगवान संत जी जो है स्नान दान करते हैं और दोस्तों भोजन प्रसादी के लिए यहीं से जल ग्रहण करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं आगे महाराज जी की कुटिया। और कुटिया महाराज जी की जो है पर्वत के चोटी में है। तो दोस्तों पत्थर के शिला पे है। तो दोस्तों देखिए जो महाराज जी की कुटिया के जाने के पहले बता दें कि पूरा रास्ता हम आपको नहीं दिखा पाए। तो दोस्तों ये रहा महाराज जी की कुटिया का जो पहाड़ी के चोटी का जो है रास्ता। तो दोस्तों यहाँ बता दें कि वो महाराज जी की कुटी वो पत्थर की सिलाट पे है महाराज जी की कुटी। तो दोस्तों हम चलते हैं महाराज जी के यहाँ। हम आपको दोस्तों देखिए महाराज जी की ये कुटिया की ये रास्ता है जो इस प्रकार के बड़े बड़े पत्थर हैं और इन पत्थरों के बीच से हमको गुजर करके जाना पड़ता है। ये देखिए रास्ता है ये। तो दोस्तों ये रही महाराज जी की गुफा। ये देखिए जो कि घास फूस के बनाए हुए हैं। ये देखिए, और दोस्तों हम बता दें कि ये बहुत प्राचीन काल की गुफा है जो कि पहले संत लोग जो है यहाँ पे तपस्या करते थे। तो दोस्तों वही गुफा है ये। तो दोस्तों देखिए जो है महाराज जी की कुटिया का जो दृश्य बहुत सुंदर है, जो का बड़े बड़े पेड़ पौधे लगे हुए हैं दोस्तों और बहुत सुंदर सा नज़ारा है। तो दोस्तों बाल संत महाराज जी जो है भजन साधना गुफा में एकांत करते रहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए बहुत सुंदर सा नज़ारा है। और दोस्तों हम बता दें कि ये गुफा जंगल के बीचों बीच बनी हुई है दोस्तों। तो दोस्तों हम चलते हैं महाराज जी की गुफा। और तो दोस्तों देखिए जो बड़ा भारी सा विशाल चट्टान है, इसी में संत जी महाराज जी जो है भजन कीर्तन को दृश्य दिखाएंगे।
तो दोस्तों ये रहा महाराज जी की गुफा। महाराज जी सीताराम। ये देखिए दोस्तों महाराज जी की गुफा का दृश्य जो है बहुत सुंदर है। ये देखिए, ये देखिए। और दोस्तों हम बता दें कि ये प्राचीन काल की गुफा है। यहाँ पे जो है प्राचीन काल में संत जो लोग जो है यहाँ पे भजन साधना किया था। तो दोस्तों यही वही गुफा है जो हमारे बाल संत महाराज जी जो है भजन साधना के लिए यहाँ पे आज जो है उद्घाटन किया है संत महाराज जी। ये देखिए, उस दिन एक दिन बाटी बनाए थे ना जी जी आज प्रसाद जी। तो दोस्तों देखिए जो है भगवान किस प्रकार लकड़ियाँ बन तोड़ करके निकालते हैं जंगल में, जो कि भोजन प्रसादी सिद्ध करेंगे। राम राम। सज्जीदास का प्रणाम। जय श्री राम। महाराज जी कर्मों का फल स्वरूप क्या है? देखो कर्म फल बहुत ही गहन है। कर्म का स्वरूप जो जीवन में जो उतार लेते हैं उनका जीवन धन्य हो जाता है जी। क्योंकि इस माया रूपी संसार में कर्म ही प्रधान है जी। इसीलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कर्म प्रधान विश्व रच राखा और जो जस करे सो तस फल चाखा। जो जैसा कर्म करता है वैसा ही फल पाता है। कोई किसी का, इसलिए वाणी कहती है कि काहू न कोहू को सुख दुख करदाता निज कृत कर्म सब सुन भोग भराता। कोई किसी का सुख का दुख का कारण नहीं होता है जी। सब अपने ही सुख और दुख का कारण होता है जी। लेकिन इस दुख और सुख जब जीवन में होता है तो हम दूसरों को भार ठहराते हैं कि फलाना की वजह से हमें दुख हो गया है। जबकि गोस्वामी तुलसीदास जी की वाणी कहती है काहू न कोहू को सुख दुख करदाता निज कृत कर्म सब सुन भोग भराता। सब अपने निजी कर्मों का ही भोग भोगते हैं। अब कर्म की खेती होती कैसे है तो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं यो तन खेत है मन कर्म वचन किसान पाप पुण्य दो बीज है बोवे सो लवे निदान। अर्थात भगवान गोस्वामी तुलसीदास जी ने मानव शरीर को घर बताया है और इसमें मन कर्म वचन के द्वारा खेती होती है इस मानव शरीर में। अब इसकी तुलना बताया है कि जैसे एक किसान किसानी करता है खेत में तो कर्म के 3 सूत्र होते हैं। एक क्रियात्मक कर्म, दूसरा संचित कर्म और तीसरा प्रारब्ध कर्म। तो क्रियात्मक कर्म उसे कहते हैं जो जब तक किसान फसल का तैयार न हो जाए तब तक वो खेत में काम करता है फसल के लिए और जब फसल तैयार हो जाता है और फसल घर में रख लेता है काट करके तो उसकी जमा पूंजी है। तो जब तक फसल तैयार हो रही थी क्रिया किया उसमें तो उसका क्रियात्मक कर्म था लेकिन उसी फसल को जब काट करके किसान घर को रख लेता है तो उसे कहते हैं संचित कर्म। और उसी फसल को आवश्यकता पड़ने पर किसान फिर उसी को भोगता है जीवन में, उसी फसल को, समझ गए, उसी फसल को भोगता है। तो उसका प्रारब्ध है जी, वो उसका प्रारब्ध है जी। इसी प्रकार से सभी मनुष्य अपने जीवन रूपी खेत में मन कर्म और वचनों के द्वारा खेती करता है जी। जो जैसा कर्म कमाता है उसको वैसा ही फल मिलता है जी। आटा गूंद ले, वैसा ही फल मिलता है जी। आटा पहले से गूंद देते हैं ना जी, तो फूलता है फिर, समझ रहे हैं जी। तो फिर रोटी बढ़िया टिक्कर राम बनते हैं, बहुत बढ़िया जी। हाँ, तो कहने का मतलब है कि जो जैसे अपने जीवन में कर्म करता है फिर वैसा ही भोगने को मिलता है। इसमें कोई किसी का सुख और दुख का कारण नहीं होता है। शुभ कर्म कर स्वर्ग जासी, अशुभ कर्म 84। जो शुभ कर्म करते हैं वो स्वर्ग, उनके सुख मिलता है, स्वर्ग के समान होता है। और जो कर्म करते हैं उन्हें पाप की प्राप्ति होती है, वो नरकों में जाकर के भोगते हैं, 4 खानियों में, समझ रहे हो। तो दुखमय जीवन जीते हैं जो कुकर्म करते हैं। तो मन और कर्म और वचन के द्वारा मनुष्य इसमें
खेती करता है। इसीलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने इस शरीर को कर्म रूपी खेत बताया है। कर्मों की खेती होती है इस माया रूपी संसार में। जी हाँ, समझ गए। तो और इससे सुख है, अगर मान लिया जाए कि पाप पुण्य कैसे हमारे जीवन में लगे रहते हैं, सुख दुख, जैसे एक कोटा होता है ना, कोटा जी राशन मिलता है जहाँ पे, जी तो कहीं पे किसी को 5 किलो मिलता है, किसी को 10 किलो मिलता है, किसी को 15 किलो मिलता है, 20 किलो, 25 किलो, 30 किलो ऐसे करके जी मिलते हैं। जी लेकिन जब कोटा लेना हो तो बहुत खुशी होती है कि हमें राशन मिलेगा आज सरकार की तरफ से, तो उसमें लाइन में लग जाते हैं। जी तो ये तो मानो आपका पुण्य है। जी और जब जीवन में दुख होता है तो सरकारी डॉक्टर के पास जाकर, हॉस्पिटल में जाकर लाइन में खड़ी रहते हैं। जी तो किसी को अनेक प्रकार की बीमारियां रहती हैं, जी हॉस्पिटल में जो रहते हैं लाइन में लगे हुए, जी तो उन्हें भी भोगने को उसी प्रकार से कर्म छोटा बड़ा लगता रहता है। कभी ज्यादा दुख, कभी छोटा दुख, कभी अखाध रोग हो जाते हैं ना। जी तो इस प्रकार से किए हुए कर्मों का भोग रहा होता है। जी ऐसे ही लाइन में लगे रहते हैं हमारे कर्म के ये पाप पुण्य, समझ रहे हो। जी लेकिन अब इससे अगर छुटकारा पाना है, जैसे जीवन को सुखमय बनाना है, जी कर्म जैसे सुखी जीवन जीना है, कहने का भाव ये है, जी तो जीवन में सत्कर्म ईमानदारी को अपना लो। जो सत्कर्म ईमानदारी को अपना लेते हैं उनका जीवन धन्य हो जाता है। सत्कर्म ईमानदारी क्या है? आपकी जमा पूंजी है, प्रारब्ध है। अब जैसे अगर किसी को कोई रोग हो गया और पैसा नहीं है, कोई समस्या हो गई, पैसा नहीं है, तो उसे दुख भोगना पड़ेगा। और जब पैसा रहेगा तो जीवन में कोई बीमारी रहेगी, कोई समस्या रहेगी, तो फिर उसका समाधान हो जाएगा। समझ पा रहे हो ना? तो समाधान हो जाता है। लेकिन जमा पूंजी आपके पास बैंक में पैसा है तो आप कभी भी निकाल लोगे और अपनी समस्या का समाधान करोगे। अब पैसा नहीं रहेगा तो दुखमय जीवन तो जीना ही पड़ेगा। तो पैसा ही नहीं है तो मेहनत करना पड़ेगा। लेकिन इसीलिए गोस्वामी सदगुरु की वाणी कहती है कि सोया सो निष्फल गया और जागा सो फल ले, और कहे सदगुरु ना राक्षी जब मांगे तब दे। अब जैसे बैंक में पैसा तो आप कभी भी जाकर के निकाल सकते हो, मांगोगे तो दे मिल जाएगा। इसी प्रकार से जो जाग जाता है, जो संतों की वाणी को जीवन में उतार लेता है, मान लेता है, तो फिर समझ लो उसका जीवन धन्य हो जाता है। लेकिन जो मानते नहीं, अविश्वासी हैं, तो सोने का बराबर है, मतलब सो जाना, अविश्वास। इसीलिए कहा है सोया सो निष्फल गया, जागा सो फल ले, कहे सदगुरु ना राक्षी जब मांगे तब दे। तो ऐसे ही जीवन में प्रारब्ध मिलते हैं। भले ही आपके पैसा सरकार के अंडर में हो, परंतु आपको मिलेगा। समझ रहे हो? तो आपको मिलेगा। ऐसे ही आपका किया हुआ प्रारब्ध रहता है। अगर जीवन में दुख आने वाला हो और आप कभी भी प्रार्थना करेंगे तो वो आपका प्रारब्ध किया हुआ कर्म मिल जाएगा। जो अपने कमाई का 10वां अंश दान करते हैं सेवा में, 2 रुपया संतों में 10वां अंश, 2 रुपया संतों में, 2 रुपया गौ सेवा में, 2 रुपया जलचर प्राणी में, 2 रुपया उपकार में, 2 रुपया चिड़ियों में, चींटियों में। इस प्रकार से जो है धर्म जो कमाते हैं, धर्म जिसे कहते हैं धर्म यज्ञ, तो जिनका धर्म यज्ञ बना रहता है उनका प्रारब्ध भी बना रहता है, उनकी जमा पूंजी, जिनसे उनको जीवन में सुख मिलता है। हाँ, जय श्री राम। तो देखिए जो है संत भगवान जो है लकड़ी तोड़ रहे हैं, भोजन प्रसादी सिद्ध करेंगे। और देखिए बड़ी भारी चिट्टा है। तो देखिए महाराज को भगवान चढ़ गया है, तो तेल भी पड़ गया है। अभी डालेंगे जीरा, राम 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 सब्जी डाल दिए हैं। राम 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 राम। बाबा जय सदगुरु कमंडल वाले बाबा गुरु ज्ञानी देव प्रभु। राम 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 राम। ये देखो दोस्तों संत महाराज का मसाला भी पड़ गया है। राम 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 राम।
सब्जी राम बनके राम तैयार हो राम चुकी राम है, राम जो बहुत सुंदर है। ये राम देखिए राम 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 महाराज जी चूर पक गई। हाँ पक गई जी टिक्का राम बनाएंगे। जी। राम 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 ये जो राम संत राम भगवान राम के राम टिक्कर राम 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 बहुत सुंदर सुंदर है। राम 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 और हम बता दें कि साधु संतों को जो टिक्कर होते हैं बहुत सुंदर और रोमांटिक होते हैं। ये देखिए राम राम ये जो है महाराज जी के जो है फाइनली टिक्कर बन के तैयार हो चुके हैं। महाराज जी बन के टिक्का तैयार हो चुके हैं। हाँ हाँ बन गए, एक लास्ट है। जी राम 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 ये देखिए दोस्तों महाराज जी के सुंदर सुंदर टिक्कर बन के तैयार हो चुके हैं। फाइनली टिक्कर राम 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 तो देखिए जो है संत भगवान जो है अग्नि माता को भोग लगा रहे हैं। ये देखिए राम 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 वर्ग दया तेरे पुण्य लाल अन्य दे तू जगमग ज्योति तेरे पलड़े तेरे मोती बैराग के इस काम ना आवे अन्य दे तू सुमन भावे बैराग पत्थरवारी अन्य दे तू आप मुरारी दो क्षुदा तेरे समेटे पीड़ा तेरे पड़े तो हीरा दास गरबियन की महिमा तुल में गोविंदा करे मैं पो फाटी पकड़ा भया जागी जा जिन सब काहों को देते प्रभु राम ठाकुर चो समान चून अजगर करे न चाकरी पंछी करने काम सकुदत। जय सदगुरु कमंडल वाले बाबा गुरु ज्ञानी देव की जय। थोड़ा प्रसाद पाई लो उधर जाके, अब लियो आप। जो है संत भगवान भोग लगा रहे हैं। जय सदगुरुदेव भगवान, जय सदगुरुदेव। राम राम।